तो ये है इको। आप इसका आप आवाज़ सुन लीजिए इंजन का। ये देखिए कैसा साउंड है वो सुनिए। ये नॉर्मल साउंड घसने के जैसा कुछ आवाज़ आ रही है। अभी इसको एक्सीलेटर दबाते हैं। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये जो घसने की आवाज़ आ रही है ये कस्टमर का कंप्लेन है। रेस करो इसको, रेस करो हल्का। देख लो रेस कर रहे हैं फिर भी कुछ भी आवाज़ नहीं है, एकदम नॉर्मल साउंड हो गया। तो इसका ये टाइमिंग जो बेल्ट है ना उसका ही प्रॉब्लम था। टाइमिंग बेल्ट ज़्यादा टाइट होने की वजह से ये प्रॉब्लम दे रहा था। तो ये थी इसकी नॉइस की, इंजन के जो आवाज़ की। अगर वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि जो भी नई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास पहुँच सके। तो फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो फ्रेश वीडियो के साथ। तब तक के लिए राम राम, जय हिंद, जय भारत।